अफजल है खुल जहां से घराना हुसैन का, अफजल है खुल जहां से घराना हुसैन का, नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का। एक पल की थी बस हुकूमत यजीद की, एक पल की थी बस हुकूमत यजीद की, सदियां हुसैन की है जमाना हुसैन का। नाजरीन न्यूज 16 डिजिटल में आप सभी का इस्तकबाल है, मैं हूं आपकी मेजबान मुसरत फातिमा। 1400 साल खबल करबला की सरजमीन पर हजरत इमाम हुसैन ने इस्लाम की सरबुलंदी, इंसानियत की बखा के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी। इस अजीम शख्सियत की याद में बंगलुरु में हुसैन डे मना रहे हैं। रियासत कर्नाटक की मशहूर शख्सियत आगा सुल्तान पिछले 28 सालों से हुसैन डे मना रहे हैं। इस बार का प्रोग्राम सेंट जोसेफ्स कॉलेज में हुआ। उन्वान था यूनाइटिंग हार्ट्स, यानी दिलों का मिलन। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई मजहबों के रहनुमा ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। आदाब, न्यूज 16 डिजिटल में आप सभी का इस्तकबाल है। चले देखते हैं आज की बड़ी खबर। न जाने हमने तो जानी है करबला, करती है धो के अश्कों से मैले कुलूब पाक, कौसर अता की ऐसी रवानी है करबला, कौसर अता की ऐसी रवानी है करबला। पूछिए क्या क्या हुसैन है, ना पूछिए कि क्या हुसैन है। The first way is to have a knowledge of each of our religions. This country is blessed with so many religions. The Hindus, the Muslims, the Christians, the Buddhists, the Sikh. And each of these scriptures have got really inspirational thoughts for us. And therefore the first part would be, perhaps we can unite yourself. If I can learn about the Muslim Holy Quran, you can perhaps study the Bible. We can see the Bhagavad Gita. All of us have this and we can do it. The second way of uniting hearts is a dialogue of cultures. We say service to the others. We have the Hindu culture which believes in humanity. In to one country or nation, but it is the hereditary state of the brotherhood of all mankind. We welcome you, Swamiji, Swami Tatvarupananda Adhyaksha, to kindly come here and share his thoughts this evening. Where the Imam Hussein has contributed to the humanity, the high lofty ideas. This is the voice of all the great saints and sages of all religions. The one sentence, it summarizes the whole the philosophy of any great prophet or the saint or sages or rishis. That is the God in everyone has become God everyone and everything. So this you must keep in mind. The God in everyone has become everyone and everything. So when we the question of the division of the two hearts. That's why we have to go to the state and be on our own. So I think we should take a pledge here
that what we hear, take the good things, remove the bad things. Our next speaker of the evening, Sri Wengtutten Gyalstead, eminent Buddhist scholar. He was ordained in the Tibetan Buddhist tradition for many years and received the 29th Hussein Day. This is first time for me to be part of this meeting, yet I feel very close to this initiative. I want to thank Agar Sultanji for inviting me and honoring me with this precious opportunity. Imam Hussein was someone who stood for justice, and his legacy, the positivity that he represents, is really something that we need in this modern day and age. Let us not try to look at different things, but if we simply try to contemplate on what is happening within our societies, I want to remind you that let us also pledge to work to save the Mother Nature. ये मेरा खुशकिस्मत मौका है कि ऐसा सुंदर मंच पर मुझे बैठने का मौका मिला है. यहाँ जो हम बैठ कर यह कार्यक्रम सुन रहे हैं और इतने बुद्धिजीवियों की जो अपने अपने कम्युनिटी के बारे में फादर ने बताया, गुरुजी ने बताया, और ये सबको मिलने का सुनने का मौका नहीं मिल सकता. बहुत कम ही लोगों को ये सब बातें सुनने का मौका मिलता है. अब तक तो हुसैन जी के बारे में काफ़ी लंबी चर्चा हुई है और उनके बारे में बताया भी, और सूफियाने के तौर पर भी हम लोगों को इसके बहुत ही खूबसूरत तरीके से हमारे सामने पेश हो चुका है. उनके बारे में मुझे बोलने की औकात नहीं है, तो कम से कम उनके बारे में सुनने की औकात है. और जो उन्होंने पैगाम हम सबको दिया है, सारी दुनिया को दिया है, वो केवल सुन के हम ताली बजा के खुश होकर घर में जाना चाहिए. ये याद रखना चाहिए कि हम सब के अंदर एक हुसैन बसा हुआ है. हम सब के अंदर एक हुसैन बसा हुआ है. हम को हुसैन जी ने उस पैगाम के साथ छोड़ कर गए हैं कि मैं तुम्हारे अंदर हूं, पहचानो और अपनी ताकत को आगे रखो. कर अगर हम इसमें नाकाम हुए तो ये हमारी नाकामी है, क्योंकि जो मालिक है, हम सबका मालिक, यहाँ भेजने के बाद में, दुनिया में भेजने के बाद में, हम सब के साथ एक प्लान, योजना छोड़ भेजा है. कर अगर हम केवल जानवरों की तरह खाते पीते रहें और चरते रहें और गुजर जाएं, तो हम इंसान कहलाने के काबिल रहेंगे ही नहीं. जब इंसान की तरह हमको ऊपर वाले ने यहाँ भेजा है, हम सब से कोई ना कोई काम होना जरूरी है. और यदि हम हमेशा केवल दूसरों का मदद, दूसरों के सामने भीख मांगना और दूसरों को डराना, धमकाना, इसके छोड़कर अपनी ताकत को पहचानो, अपनी ताकत से दूसरों को हम क्या दे सकते हैं, कैसे कर सकते, कैसे दूसरे की जिंदगी में बदलाव ला सकते हैं, उस पर हमको गौर करना चाहिए. एक पुलिस ऑफिसर नहीं, एक उर्दू प्रोफेसर, आपकी उर्दू मेरे से अच्छी हो गई है, ये इसका जो सीक्रेट है मैं आपसे पूछ लूंगा. सो योर एडवाइस इज एक्सलेंट, सो आई एम रिमार्केबल एंड थैंक्स अ टन. कि वो घराने नबी की शख्सियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को वो खत्म करने के लिए और उनके उनके घर वालों को नीस्त और नाबूद करने के लिए बड़ा था, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ हुसैन, तुम ना खत्म हो सकते हो और ना तुम्हारे चाहने वाले खत्म हो सकते हैं. तुम्हारी आवाज रहेगी, खयामत तक तुम्हारी आवाज रहेगी, दिलों को जोड़ने के लिए, लोगों को जोड़ने के लिए, हसद को निकालने के लिए, दुश्मनी को निकालने के लिए, और लोगों के दरमियान में जो टेरर कायम किया गया है और जो दहशतदारी की गई है उसको खत्म करने के लिए. अरे हुसैन, तुम्हें दुनिया में रहना है और तुमने जो पैगाम कर्बला में दिया था, तुम्हारे मानने वाले खयामत तक तुम्हारे
पैगाम को आम करेंगे। आज की यह महफिल इमाम हुसैन की महफिल है, आज की यह महफिल इमाम हुसैन के पैगाम को आम करने के लिए मनाई गई है, और इस बात का यह सबूत है कि हुसैन जिंदा है। एक्चुअली उनको चार मिनट में जो सॉन्ग किक किया, ये इट इज पहला टाइम, क्योंकि टाइम की कंस्ट्रेंट है उन्होंने। ही इज अ वेरी एक्सलेंट डायनेमिक स्पीकर फ्रॉम चन्नपटना, एंड मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। अ प्राउड अलुमनाई ऑफ जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, अ परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ ग्रिट, डिटर्मिनेशन एंड हार्ड वर्क। वेरी रिसेंटली ही वॉज अपॉइंटेड बाई द इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी एज विप ऑफ द पार्लियामेंट्री पार्टी इन राज्यसभा। I'd like to welcome Dr. Syed Nasir Hussain Sahab, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, to kindly share his thoughts with us this evening. Kindly welcome him with a huge loud salwa. उसके बाद में कुछ कहने के लिए रह नहीं जाता है, और खासकर मैं जब आ रहा था तो मैं मेरी सबसे फेवरेट खनक को सुन रहा था। बहुत जिस तरह से वो अपने कलमात सुना रही थी, उसके बाद मुझे लगा कि जो है मालूम पूरी महफिल जम गई है, और एक से एक यहाँ पे स्पीकर्स अपनी बात रखे हैं, और खासकर भास्कर राव साहब जिस तरह से हुसैनियत के बारे में, नाइंसाफी के खिलाफ खड़े होने के बारे में बात कर रहे थे। जब वो वापस आके बैठे तो मैं बोला आप में हुसैनियत है विथ ऑफिशियल डंडा, क्योंकि पुलिस ऑफिसर है। हमारे बीच बहुत सारे लोग हैं, खासकर स्वामी तत्वानंद अध्यक्षता जी हैं। लगता है कि आज के इसी महफिल में जहां पे बहुत शिद्दत से हम लोग इमाम हुसैन और हुसैनियत को याद कर रहे हैं, जहां पे लोग जो हैं पे पैगाम देने के लिए, एक मैसेज देने के लिए अलग अलग वॉक्स ऑफ लाइफ से स्वामी जी हैं, फादर्स हैं, फिलोसोफर्स हैं, बुद्धिस्ट मॉन्क हैं, हुसैनी ब्राह्मीन हैं, इन लोगों के बीच में हम लोगों को सियासतदान को जो हम कुछ ज़्यादा लंबा कहना है। लेकिन जिस मौजू पे आज आपने ये महफिल सजाई है, मुझे लगता है कि इससे रेलेवेंट और कोई एक थीम आज की इस महफिल के लिए नहीं हो सकता था। उजाड़ के जो हम दिलों को जोड़ नहीं सकते, आप लगातार कोशिश करते रहे दिलों को उजाड़ने की, हम लगातार कोशिश करते रहेंगे दिलों को मिलाने की। आज के इस महफिल का हुसैनियत का, इमाम हुसैन को याद करते हुए मुझे लगता है कि यही मैसेज हम लोगों को दुनिया भर में फैलाना है। बहुत बहुत शुक्रिया। Humanity between communities and help each other. That is what is needed today. With this, I would also like to thank specially our youngsters who have worked during the COVID period. There are a lot of boys, a lot of youngsters, elders. जब तक आप सही नहीं है तो सबको तकलीफ हो सकता है उससे। तो आज दुनिया में वही हो रहा है, सबको सब मालूम है लेकिन कोई भी सच को मानने को तैयार नहीं है। जब तक सब सच नहीं मानेंगे तो ये सब चलते रहेगा। पॉलिटिकल इंग्लैंड के स्कॉलर के बारे में बोल रहे हैं, जर्मन स्कॉलर, नहीं वही वो बताया जो स्कॉलर बोल रहा है। मुसलमान टेररिज्म बोलते ही मुसलमान के तरफ देखता है, मुसलमान को देखते हैं टेररिज्म बोलते हैं, वो सच नहीं है, वो सरासर झूठ है। मुसलमान को टेररिज्म को क्या भी संबंध नहीं करके मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि जो टेररिज करता है किसी को वो मुसलमान ही नहीं हो सकता है। और वो एक जर्मन स्कॉलर बताता है वर्ल्ड वार वन हम नहीं किया, मुसलमान नहीं किया, वर्ल्ड वार टू नहीं किया, जापान में बॉम्ब न्यूक्लियर बॉम्ब कौन डाला है, मुसलमान डाला क्या? उसके बाद ऐसे हजारों इंसिडेंट है जहाँ पर मुसलमान नहीं किया है कुछ भी, अफ्रीका रहने दो, ऑस्ट्रेलिया रहने दो, हर एक कॉन्टिनेंट में जो भी हो वो मुसलमान से नहीं हुआ है। मुसलमान देखो, एक सही मुसलमान क्या किसी को देखते क्या बोलता है, अस्सलाम वालेकुम, व्हाट डज दैट मीन? इज अ प्रेयर फॉर योर सलामती, इट्स अ प्रेयर टू कीप यू वेल, टू कीप यू पीसफुल। हाउ कैन अ मुस्लिम बी अ टेररिस्ट एट ऑल? सो आई डोंट थिंक वी हैव टू लुक इनटू ऑल दैट, वी हैव टू बी व्हाट वी आर। इफ आई एम प्रेइंग फॉर द पीस ऑफ यू, देन आई हैव टू वर्क हार्ड टू मेक एवरीथिंग पीसफुल।
दैट इज द क्लियर मैसेज फॉर एवरीवन. हम सबके अंदर भी एक हुसैन जी हैं, उस हुसैन को पहचानना है और अपनी ताकत को बढ़ाना है. अपनी ताकत हमेशा हम अपने आप को कमज़ोर समझते हैं और हर रोज़ नाइंसाफ़ी झेलते हैं, नाइंसाफ़ी का सामना करते हैं और नाइंसाफ़ी के सामने झुक जाते हैं. ये करने की ज़रूरत नहीं है. अपनी ताकत को पहचानने के लिए सबसे पहला हथियार जो है हमारा तालीम होता है. जब तालीम हम तालीम के को अगर अपनाते हैं तो उससे हमारा चॉइसेस बढ़ता है. लोगों ज़्यादा लोगों के साथ में हमारा उठना बैठना रहना, उससे क्या होता है हमारी मैच्योरिटी बढ़ती है और हमारी अंदर की ताकत बढ़ती है. अगर केवल हम केवल जंग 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 करते रहें तो जंग में सर कटेगा, शरीर गिरेगा, खून बहेगा और दफना दिया जाएगा या जला दिया जाएगा और लोग हम भूल जाएंगे. लेकिन सच्ची जंग वही है जो कि हम वसूलों के लिए लड़के और अपने आप में वो ताकत हम लेके आए, जुल्म और नाइंसाफ़ी के खिलाफ खड़े रहे. जिस तरह से वो निडर होके खड़े रह के अपनी जान दी, वो हमारे लिए बहुत बड़ा मैसेज है. आज की दुनिया में वो मैसेज इसलिए भी बहुत ज़्यादा रिलेवेंट है क्योंकि हर तरफ नाइंसाफ़ी और जुल्म देख रहे हैं. जो लोग सत्ता में हैं, जो लोग पावर में हैं, सारे एजेंसीज को इस्तेमाल करके जिस तरह से जुल्म फैला रहे हैं, जिस तरह से हर कदम पे हम लोगों को नाइंसाफ़ी देखने को मिल रही है, तो हम तमाम लोगों को इमाम हुसैन के ज़िंदगी से सबक लेते हुए हम लोगों को प्यार और मोहब्बत का पैगाम पहुंचाना है. ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक ये मैसेज ले जाना है और जहाँ जहाँ जुल्म और नाइंसाफ़ी होती है उसके खिलाफ हम लोगों को एकजुट होकर खड़े होना है. 28th लास्ट ईयर का वर्चुअल हुआ और इस बार 29th में भी हमको हुकूमत कर्नाटका BBMP ने स्पेशल परमिशन दी, क्योंकि ये जो कन्वेंशन है ये ना रिलीजियस है ना सियासी है, बस एक इत्तेहाद का ऐलान होता है. यहाँ से आजकल जो दुनिया में हो रहा है हेट्रेड वगैरह वगैरह, तो हमारी कोशिश हुसैन डे प्लेटफॉर्म से ये होती है कि इमाम हुसैन इस्लाम की जो कुर्बानी 1400 साल पहले करबला में उन्होंने जो सोशल इक्वालिटी और इनजस्टिस को जो उन्होंने आवाज़ उठाई, उस टाइम का जो रूलर यजीद था, आप सब जानते हैं कि यजीद की हुकूमत में इस्लाम ख़त्म हो रहा था, तो जो भी यजीद कर रहा था वो अगेंस्ट द टेनेट्स ऑफ इस्लाम था. और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम को जब उन बैयत पूछी तो उन्होंने नहीं दिया, उन्होंने अपना अपने अहल वयाल के साथ करबला आए, 3 दिन भूखे रहे, प्यासे रहे और 10th मुहर्रम को उनको कत्ल किया गया. इसे एक लेसन होता है टॉलरेंस, सब्र. हम सब आजकल सब्र से काम लेना है, अक्ल से काम लेना है, इल्म हासिल करना है. और चाहे हिंदू हो या सिख हो या क्रिश्चियन हो या जो, उनसे हम भाईचारे से पेश करना है. बेसिकली हम लोग का पैगाम यही होता है कि लेट अस ऑल यूनाइट टुगेदर. एंड हाँ, हिपोक्रेट्स, मुनाफिकत, जो हमारे मिस्टर हैरिस ने कहा, हिपोक्रेसी जो है वो सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि बिग डेंजर इज हिपोक्रेसी, मुनाफिकत. तो हम सब मुनाफिकत को दूर करके दिलों को पाक करके भाईचारा करेंगे, यही है पैगाम ब्रदरहुड ऑफ मैनकाइंड. इंशाल्लाह पैंडमिक की वजह से ये प्रोग्राम ओपन ग्राउंड में होता था, ऑडिटोरियम में हम सेंट जोसेफ कॉलेज ऑटोनोमस फादर विक्टर लोगों ने ये दिया है. देखो ये क्रिश्चियन है, क्रिश्चियन के ऑडिटोरियम में एक मुसलमान प्रोग्राम कर रहा है, इससे ज़्यादा और क्या एग्जांपल होगा. आज इन्होंने कहा यू डू व्हाट यू वांट, डू इट एंड फुल कोऑपरेशन, एक कुछ चार्जेस नहीं है, सब हमको फ्री दिए. अब हुसैन इस्लाम किसी की प्रॉपर्टी नहीं है. मैं समझता हूँ इमाम हुसैन इस्लाम एक यूनिवर्सल
पर्सन हैं जो यूनिवर्सल स्पिरिचुअल यू नो उनके उनके जो स्पिरिचुअल पर्सनालिटी और उन्होंने जो एग्जांपल दिया इट इज़ फॉर ह्यूमैनिटी, ये पूरी दुनिया के लिए है। और सिर्फ एक मुसलमान या हम शिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करें, नहीं, ये सब पूरी दुनिया याद करती है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ही इज़ एन एग्जांपल फॉर टू प्रोटेक्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ ह्यूमैनिटी, वर्क अगेंस्ट सोशल जस्टिस, ऑपरेशन, टिरनी, हेट्रेड वगैरह वगैरह। आई थिंक ये हमारा प्रोग्राम बस मकसद यही है कि लेट्स ऑल गेट टुगेदर, बी गुड, डू गुड। ये सिलसिला आगे चलता रहेगा इंशाल्लाह, चलेगा इंशाल्लाह। आप लोगों की सपोर्ट से ये हुसैन डे जो हो रही है मेरा नहीं है, ये सब लोगों का। इट इज़ अ प्रॉपर्टी ऑफ एवरीबडी इन द वर्ल्ड। मैसेज, स्प्रेड द मैसेज हमारा स्लोगन है, इंशाल्लाह वी विल सक्सीड। इट इज़ वन ड्रॉप इन एन ओशन। बस हमारी कोशिश है, छोटी सी कोशिश है, आप लोगों की सपोर्ट से, मीडिया की सपोर्ट से, सबके सपोर्ट से दिस मैसेज विल गो अक्रॉस द वर्ल्ड। थैंक यू। ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहे न्यूज 16 डिजिटल के साथ। मेजबान मुसरत फातिमा को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज़। आदाब।